तो हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब। मेरा नाम है इम्तियाज और आप देख रहे हो मेरा यूट्यूब चैनल टेक्नोज बाइक व्लॉग। तो मेरे पास आज है सुजुकी की जिक्सर बाइक है जिसमें प्रॉब्लम है इंजन साउंड की प्रॉब्लम। मैं आप लोगों को बाइक स्टार्ट करके पहले साउंड सुना देता हूं, उसके बाद आप लोगों को करना क्या है वो बताता हूं। तो सबसे पहले आप लोग साउंड सुनो, इसको क्लच दबाना पड़ेगा। तो मैं क्लच दबा के बाइक को स्टार्ट कर लेता हूँ। तो हमारी बाइक जो स्टार्ट हो गई है, अभी मैं आप लोगों को इसका साउंड सुनाता हूँ बिल्कुल इंजन के पास जाके। तो चलो इंजन के पास से जाके आप लोगों को इसकी आवाज़ सुनाता हूँ। तो इंजन साउंड आप लोगों ने सुना, कितनी भयंकर आवाज कर रही है। बहुत ज्यादा ऐसा लग रहा है कोई चीज लड़ रहा है, बहुत ज्यादा आवाज कर रही है। तो इसके लिए हमको ये टाइमिंग टेंशनर खोलना है। सबसे पहले मैं स्टेप बाय स्टेप आप लोगों को बताऊंगा, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी और बिना खर्च के आप लोग सही करोगे। बिना 1 रुपए खर्च के मैं आप लोगों को बताऊंगा सही कैसे करके दिखाऊंगा आप लोगों को। तो अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज वीडियो को लाइक जरूर कर देना, क्योंकि आप लोगों का 1 भी रुपए खर्च होने वाला नहीं है। ये इंजन का साउंड मैं फ्री में बंद करके आप लोगों को दिखाऊंगा। तो अभी हम इसका जो टाइमिंग टेंशनर है वो खोल लेते हैं। बोल्ट 8 नंबर के होते हैं, दोनों बोल्ट खोल लेना। टाइमिंग टेंशनर आपका जो वो बाहर निकल जाएगा, तो इसको निकाल लेते हैं बाहर। यहाँ से थोड़ा सा जाम रहता है क्योंकि पैकिंग वगैरह लगी होती है, थोड़ा सा जाम रहता है। तो यहाँ पे ये देखो टाइमिंग टेंशनर इसका निकल चुका है। तो यही है, इसी में हमको करना है काम। तो क्या करना है वो मैं आप लोगों को आगे बताता हूँ। तो ये हमारा टाइमिंग टेंशनर है और इसकी जो टाइमिंग चैन है वो ज़्यादा लूज हो गई, इसीलिए हमारा जो टाइमिंग टेंशनर टाइमिंग चैन को टाइट नहीं कर पा रहा। तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा हमको टाइट रखने के लिए, ये जो हमारा छर्रा होता है 1 वे का, ये 1 वे का छर्रा है स्प्लेंडर बाइक का जो सेल्फ स्टार्ट होती है 1 वे। तो यहाँ पे हम इसको लगा के वेल्डिंग कराएंगे। इस जगह पे लगा के 2 टाका वेल्डिंग करा लेना, बस 2 टाका, ज़्यादा नहीं कराना। चलो मैं करवा लेता हूँ। तो अभी जो हमने वेल्डिंग करवा ली है, 2 टाका सिर्फ मरवाया। यहाँ पे देखो 2 टाका मरवाया ताकि जो हमारा बाद में ये निकल जाए बिल्कुल आसानी से, ज़्यादा मेहनत ना करना पड़े। तो 2 टाका हमने इसीलिए मरवा लिया इसमें, ताकि जो हम आराम से बाद में निकाल सकें। जब टाइमिंग चेन कभी चेंज होगी तब इसको निकालना पड़ जाएगा। तो इसीलिए हमने 2 टाका मरवाया, क्योंकि टाइमिंग चेन इसकी मिल नहीं रही थी। तो टाइमिंग चेन बहुत ज़्यादा लूज थी, तो इसीलिए अब हमको डिस्टेंस रखा बीच में, वेल्डिंग करा। अब हम इसको लगा देंगे इस तरीके से, तो हमारी टाइमिंग चेन जो वो टाइट हो जाएगी। और उसके बाद आप लोगों को मैं इसका साउंड सुनाता हूँ। तो चलो मैं क्या करता हूँ, इसको फिटिंग कर लेता हूँ। इसको फिटिंग करते हैं फटाफट से। इसको फिटिंग करने के लिए अब क्या करना पड़ेगा हमको, तो ये जो हमने वेल्डिंग कराया यहाँ पे ये डिस्टेंस, तो इसी तरीके से आप लोगों को डिस्टेंस में वेल्डिंग करा लेना। यहाँ पे हमने जैसे वेल्डिंग कराया, अब इसके बाद इसको फिटिंग करने के लिए हमको जो पतला सा पेचकस लगेगा, और क्या करना पड़ेगा, कैसे फिटिंग करना पड़ेगा वो मैं आप लोगों को आगे बताता हूँ। तो ये हमने वेल्डिंग यहाँ पे करवाया, आप लोगों को भी सेम इसी तरीके से करवा लेना। देख सकते हो आप लोग किस तरीके से हमने वेल्डिंग करवाया और क्या चीज रख के वेल्डिंग करवाया है। तो यहाँ पे जो हमारे पीछे रबर लगी हुई ब्लैक कलर की, इसको निकाल के पहले रखते हैं अलग, इस तरीके से अलग कर लेते हैं। अब इसके बाद हम लेके पतला पेचकस, और पतले पेचकस से ये टेंशनर को पूरा पीछे ले लेना है। ये देखो इस तरीके से पतला पेचकस लगा के इसको पूरा पीछे ले लेना है। यहाँ पे ये देखो इस तरीके से पीछे चला जाएगा। ये देखो पीछे चला जा रहा है। ये देखो वापस छूट गया, तो वापस से टाइट कर लेते हैं। और इसको टाइट करने के बाद इसको थोड़ा जोर से करके लॉक कर देंगे। ये देखो लॉक हो गया टाइमिंग टेंशनर। तो टाइमिंग टेंशनर को अब हम बैठाते हैं, इसको फिटिंग करते हैं ब्लॉक में। और तो चलो यहाँ पे हम ब्लॉक में फिटिंग कर लेते हैं। इसको फिटिंग कैसे करना है, ये जो मार्का है आप लोगों को बाहर की साइड में रखना है, ये ऐसे फिट करना है, ऐसे इस तरीके से मार्का बाहर की साइड में रख के फिट करना है। तो चलो हम दोनों बोल्ट लगा के कंप्लीट फिटिंग कर लेते हैं। पहले टाइमिंग टेंशनर हमारा टाइट होगा। इसके बाद यहाँ पे जो हमने लॉक किया था स्प्रिंग को इसके, तो इसको हम वापस से खोल देंगे। ये देखो ये खोल दिया। और ये देखो इसी तरीके से आप लोगों को इसको बाद में खोल देना है। लगाने के टाइम पे अगर आप फिट कर रहे हो तो कभी नहीं बैठेगा, इसको बाद में खोल देना। तो अभी हम बाइक को स्टार्ट करके आप लोगों को दिखाते हैं आवाज गई या नहीं गई। तो आवाज जो है नहीं गई, सेम आवाज है, आप लोग सुन सकते हो, सेम आवाज है इंजन का, कोई फर्क नहीं पड़ा है। यहाँ पे आप लोग सुन सकते हो सेम इंजन का आवाज है, कोई फर्क नहीं पड़ा, सेम आवाज है जैसे पहले था। तो अभी आप लोगों ने सुना इसका जो सेम आवाज है, कोई फर्क नहीं पड़ा है, वैसे ही सेम आवाज है इंजन में। तो अभी हम उसके लिए और क्या करेंगे, तो हम क्या करेंगे, वापस से इसका जो टाइमिंग टेंशनर है वो खोलेंगे। क्योंकि टाइमिंग टेंशनर मुझे लगता है जहाँ पे हमने वेल्डिंग कराया वो वेल्डिंग जो अंदर नहीं जा पा रही, बाहर ही अटक जा रही है। तो इसको हम वापस से खोलते हैं और आप लोगों को दिखाते हैं हमने दिक्कत कहाँ पे किया है, और हमने फिटिंग करते टाइम पे गलती किस जगह पे की है वो आप लोगों को दिखाते हैं। तो चलो इसको खोलते हैं। पहले टाइमिंग टेंशनर को बाहर निकालते हैं। बाहर निकालने के बाद आप लोगों को दिखाते हैं हमने इसमें जो कमी छोड़ी वो किस जगह पे कमी छोड़ी है, क्यों हमारी जो हमारा साउंड है वो बंद क्यों नहीं हुआ।
तो चलो इसको हम खोल लेते हैं और उसके बाद आप लोगों को दिखाते हैं और बताते हैं हमारा साउंड की प्रॉब्लम क्यों हुई है। हम वेल्डिंग कराने के बाद भी साउंड की प्रॉब्लम क्यों हुई। तो अभी मैं आप लोगों को इसको खोल के फाइनली दिखा देता हूँ कहाँ पे हमारी प्रॉब्लम है। तो ये जो हमारा टाइमिंग टेंशनर है, यहाँ पे आप लोगों को मैं दिखा देता हूँ, 2 बोल्ट खुल गए हैं। तो ये जो टाइमिंग टेंशनर यहाँ पे जब हमने वेल्डिंग की है, ये देखो टाइमिंग टेंशनर पे इस जगह पे जब हमने वेल्डिंग की है, ये जो है ये बहुत ज्यादा आगे निकल गई है। यहाँ से देखो देखो दोनों जो बहुत ज्यादा आगे आप लोगों को दिख रही होंगी, दोनों बहुत ज्यादा आगे हैं। तो इनको अब हमको घसना पड़ेगा, कम करना पड़ेगा। तो चलो हम इसको फटाफट से ग्राइंडर से कम करते हैं, क्योंकि यहाँ पे ये देखो नहीं जा रहा है अंदर, ये देखो इससे ज्यादा अंदर नहीं जा रहा है। ये देखो वो वेल्डिंग जहाँ पे हमने कराया है, वो वेल्डिंग वहीं पे रुक जाती है, पीछे आगे जाने नहीं देती है। जो हमारा पैड लगे होते हैं टाइमिंग चैन के ब्लैक वाले पैड, उसमें ये अटैच करती ही नहीं है। ये देखो अटक गई, इसके आगे जो जा ही नहीं रहा। ये देखो टेंशनर जो इसके आगे जाना चाहिए बट नहीं जा रहा है। तो हमारी प्रॉब्लम है वहीं से प्रॉब्लम है जहाँ पे हमने वेल्डिंग करवाई है। तो वो वेल्डिंग यहाँ पे जो करवाई है ये बहुत ज्यादा निकल गए दोनों बार। तो इसको हम ग्राइंडर से कम करते हैं। तो चलो फटाफट से कम कर लेते हैं, उसके बाद इसको वापस से फिटिंग करके आप लोगों को इसका साउंड फिर से एक बार सुनाते हैं। क्योंकि जिस लिए हमने खोला था वो तो वैसे ही आवाज है, आवाज तो हमको बंद करना पड़ेगा। तो यहाँ पे देखो अभी हमने इसमें ग्राइंडर मार के पूरी तरीके से इसको लेबल कर लिया है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हो कितना ज्यादा था पहले, तो इसमें ग्राइंडर मार के पूरा लेबल कर लिया। यहाँ पे ये देखो अब इसको हम आराम से फिट कर सकते हैं। ये देखो पूरा अंदर चला जाएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। ये देखो कहीं पे भी नहीं अटक रहा, ये देखो कहीं पे भी नहीं। पहले इतने पे अटक जाता था, अब और अंदर जाने लगा है। तो यहाँ पे हमारी जो प्रॉब्लम थी वो थी वेल्डिंग से, वेल्डिंग की प्रॉब्लम थी, इसीलिए जो हमारा ये बैठ नहीं रहा था, अंदर जा नहीं रह पाता। और जो हमारी पैड है, पैड को ये अंदर धक्का नहीं दे पा रहा था टाइमिंग चैन को। तो हमारी टाइमिंग चैन टाइट होती ही नहीं थी। तो अभी हमने इसको वापस से कर लिया, वापस से फिट करके आप लोगों को इसको टाइट करके वापस से आप लोगों को इंजन साउंड सुनाते हैं। तो अभी ये जो हम इसको वापस से खोल लेते हैं, जो हमने स्प्रिंग टाइट किया था इसको वापस से खोल कर चेक कर लेंगे। तो अभी प्रॉपर काम कर रहा है। तो अभी हम बाइक को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं साउंड में कोई क्वालिटी आई या वैसा ही है। तो अभी जो है पूरी तरीके से साउंड चला गया, आप लोग सुन सकते हो, साउंड जरा सा भी नहीं कर रहा इंजन। सुनो आप लोग। तो साउंड तो पूरा चला गया। यहाँ की ब्लैक रबर हम जो निकाले तो वो लगा देते टाइमिंग टेंशनर के ऊपर की। तो अभी जो हमारा साउंड है प्रॉपर है। और इसका जो बहुत ज्यादा आवाज कर रहा था वो अब आवाज भी नहीं कर रहा इंजन। तो यहाँ से हम इंजन को पहले स्लो कर लेते हैं, कार्बोरेटर का जो स्क्रू होता है वहां से हम इंजन को थोड़ा सा स्लो करते हैं। उसके बाद आप लोगों को इसका साउंड सुनाते हैं। जैसा हमारा कंपनी जैसा साउंड हो गया, बस हमने बिना खर्च के आप लोगों को बताया है। तो पूरी तरीके से हमारे इंजन का साउंड था वो बंद हो चुका है। मैं एक बार वापस से बाइक बंद करके स्टार्ट करके आप लोगों को सुनाता हूं। देखो सेल्फ दबाएंगे, बाइक स्टार्ट हो जा रही है, जरा से भी इंजन में आवाज नहीं है। तो सुना आप लोगों ने, जरा से भी इंजन में आवाज नहीं है। और कैसे इसको मैंने सही किया वो भी जानकारी आप लोगों को मैंने दिया, बिना 1 रुपए खर्च के इसको मैंने सही किया। इंजन का साउंड बहुत ज्यादा आवाज कर रहा था, बहुत ज्यादा, बोले तो बहुत ज्यादा, चलाने भी मजा नहीं आ रही थी। तो आप लोगों को मैंने बताया कैसे इसकी जो हमने सॉर्ट आउट जो प्रॉब्लम थी वो दूर किया। तो अभी वीडियो करते एंड वीडियो अच्छी लगी हो तो मुझे कमेंट्स करके जरूर बता देना। वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक करके शेयर कर देना। चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना, ताकि इस तरीके की मैं नई नई वीडियो लाता रहूं। तो चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।